दोस्तों, वैसे तो धरती पर बहुत ही अजीबोगरीब पक्षियों की प्रजातियां मौजूद हैं और दुनिया के बहुत से पक्षी तो पेड़ों पर ही निवास करते हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि टिटहरी एक ऐसा पक्षी है जो कि अपनी जिंदगी में कभी भी पेड़ों पर नहीं बैठती है? और ऐसा भी बोला जाता है कि अगर टिटहरी पक्षी कभी पेड़ पर बैठ जाए तो इस धरती का अंत हो जाएगा। दोस्तों, टिटहरी कोई विशेष पक्षी नहीं है, बल्कि ये पक्षी नॉर्मली सभी जगह देखने को मिल सकता है। लेकिन विशेषतः ये पक्षी यूरोप और मध्य एशिया, उत्तर एशिया और दक्षिण एशिया में पाया जाता है, जो कि बहुत ही कम उड़ सकता है, या फिर बोल सकते हैं कि ये एक जमीनी पक्षी है।